हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जानेंगे InShot ऐप से किसी भी वीडियो में साउंड इफेक्ट कैसे लगाएं। InShot ऐप से किसी भी वीडियो में साउंड इफेक्ट को लगाने के लिए सबसे पहले InShot ऐप को ओपन करेंगे। InShot ऐप ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस नजर आएगा। देखिए यहाँ पर ऑप्शन है वीडियो का। वीडियो के ऑप्शन क्लिक करेंगे। वीडियो के ऑप्शन क्लिक करने के बाद आप जिस भी वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं उस वीडियो को सिलेक्ट करेंगे। जैसे हम इस वीडियो को सिलेक्ट कर लेते हैं। वीडियो को सिलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर ऑप्शन है टिक मार्क का। टिक मार्क के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। टिक मार्क के ऑप्शन क्लिक करने के बाद यहाँ से वीडियो को ओपन करके देख लेते हैं कि वीडियो की साउंड कैसी है। देखिए यहाँ पर अभी इस वीडियो की साउंड ऐसी है। वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाने के लिए देखिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हैं। इसको स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद देखिए यहाँ पर ऑप्शन है वॉइस इफेक्ट। वॉइस इफेक्ट के ऑप्शन क्लिक करेंगे। वॉइस इफेक्ट के ऑप्शन क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर बहुत सारी साउंड इफेक्ट आ चुकी हैं। यहाँ से आप जो भी साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं उसको यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। देखिए यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं। आप जो भी लगाना चाहते हैं उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। साउंड इफेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर टिक मार्क का ऑप्शन है। टिक मार्क के ऑप्शन क्लिक करेंगे। टिक मार्क के ऑप्शन क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर सेव का ऑप्शन है। सेव के ऑप्शन क्लिक करेंगे। सेव के ऑप्शन क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपने वीडियो की क्वालिटी को सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर रिजोल्यूशन, फ्रेम रेट, फॉर्मेट देखिए 1080p, 720p, 4K। आपने वीडियो क्वालिटी जो भी रखना चाहते हैं उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर सेव का ऑप्शन है। सेव के ऑप्शन क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा और आपके वीडियो में साउंड इफेक्ट लग जाएगा। इस तरीके से आप किसी भी वीडियो में साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। आई होप आपकी वीडियो हेल्पफुल लगी हो। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।